जब पाकिस्तान आर्मी का जवान इंडियन आर्मी के जवान के डॉगी को देखता है तो जोर जोर से हंसने लगता है, जिसको देखकर इंडियन आर्मी का जवान उदास हो जाता है और अपने डॉगी को वहां से लेकर चला जाता है। उसके बाद डॉगी को ढेर सारा चिकन खिलाता है और आर्मी का जवान डॉगी को अपने साथ जिम लेकर जाता है। दोनों जमकर मेहनत करते हैं, कुछ ही महीने में उनकी मस्त बॉडी बन जाती है। उसके बाद इंडिया और पाकिस्तान के बाघा बॉर्डर पर दोनों के बीच बॉक्सिंग का मुकाबला रखा जाता है। पाकिस्तान आर्मी का जवान अपना खूंखार डॉगी लेकर आता है तो इधर इंडियन आर्मी का जवान भी अपना तेज तराक डॉगी लेकर आता है। उसके बाद मुकाबला शुरू होता है। कभी इंडियन आर्मी का डॉगी पाकिस्तान डॉगी को पंच मारता है तो कभी पाकिस्तान आर्मी का डॉगी इंडियन डॉगी को पंच मारता है। यह देखकर पाकिस्तान के दर्शक बोलते हैं कि हमारा डॉगी जीतेगा, तो इंडिया के दर्शक बोलते हैं कि नहीं, हमारा डॉगी चैंपियन बनेगा। मुकाबला सुबह से चलते हुए रात हो जाती है, दोनों की ताकत बराबर होती है तो मैच ड्यू हो जाता है। अब इसका फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तान वाले उनके डॉगी को जीतने के लिए कमेंट करेंगे और इंडिया वाले इंडियन डॉगी को जीतने के लिए लाइक सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं किसमें है